अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। मैं भी अल्हम्दुलिल्लाह ठीक हूँ, अल्लाह का शुक्र है। अल्लाह पाक आपको और हम सब को अपनी हिफ्ज़ ईमान में रखे। और ये बहुत ही अच्छे बड़े ख़ूबसूरत दिन चल रहे हैं और इसमें हम सबको बहुत सारी दुआएं करनी चाहिए क्योंकि ज़ुल्हज का महीना माशाल्लाह से शुरू हो गया। ईद की आमद आमद है और इसमें दुआएं बहुत सारी बहुत बहुत ज़्यादा कबूल होती हैं। और आप लोग अपनी दुआओं में मुझे भी शामिल रखिएगा और मेरे लिए भी, मेरे बच्चों के लिए, मेरी फैमिली के लिए ज़रूर दुआएं कीजिएगा और मैं आप सबके लिए दुआएं करूँगी इंशाल्लाह। जी, जैसे कि देखें जी, ईद आ रही है करीब करीब। ऐसे तो ये माशाल्लाह से बकरा ईद है, लेकिन चूँकि मेरा भी था कि मैं भी अब कुछ ईद की तैयारी कर लूँ। एक तो वजह ये थी कि मैंने ईद की तैयारी करनी थी, दूसरी इसको एक और चीज़ ये थी कि हम मेरे घर में जो चीज़ें मेहमानों के लिए कुछ बंदा बना के रखता है, जैसे कि कोई कबाब, रोल्स, ये वो इस तरह की जो चीज़ें थी वो सारी बिल्कुल ख़त्म हो चुकी थी और कोई भी चीज़ ऐसी नहीं थी, मैंने सब ख़त्म कर दिया था। तो वो भी कुछ चीज़ें बना के रखनी थी, बस इसलिए मैंने सोचा चलें फिर आज मैं सबसे पहले नाश्ते के बाद जो मैंने काम करना है ना, वो मैं सबसे पहले आज कबाब ही बनाती हूँ। और उसके लिए ये देखिए मैंने ब्रेड क्रम्स लिए हैं, थोड़ी सी मैं इसकी आपके साथ रेसिपी भी शेयर करूँगी ताकि आपने भी अगर कबाब बनाने हों तो आप ज़रूर इस रेसिपी को फॉलो कीजिएगा। बहुत बहुत मज़े के बने थे। सबसे पहले देखिए चॉपर में डाल के उसको अच्छी तरह से हमने उसको चॉप कर लिया था। उसके बाद ये देखिए जी, मैंने इसके अंदर 2-3 बेल पेपर्स ली हैं, साथ में ज़्यादा सारी सब्ज़ मिर्चें डालनी हैं, 4-5 प्याज डालने हैं और ये डाल के इनको भी मैंने अच्छी तरह से चॉप कर लेना। लेकिन एक बात का ख़ास ध्यान रखिएगा कि जब आप चॉपर में डालें उसको बहुत ज़्यादा आपने चॉप नहीं करना, नहीं तो वो पानी बहुत ज़्यादा छोड़ देता है और फिर वो यानी कि मिक्सचर को बहुत पतला कर देते हैं। ये जो कबाब मैं बना रही हूँ, वैसे तो ये मैं चिकन के बना रही हूँ, लेकिन आप इसको किसी में भी बना सकते हैं। जैसे कि बकरा ईद है माशाल्लाह से, आपके पास अगर लैम का है कीमा तो आप उसका भी बना सकते हैं, अगर आपके पास बीफ है तो आप उसके भी बना सकते हैं। लेकिन सारे का सारा ये कह लें कि प्रोसेस जो होगा इसको बनाने का वो सेम होगा। इसके अंदर कोई चीज़ें आपने अपनी मर्ज़ी से और चीज़ें तो ऐड कर सकते हैं, लेकिन बेसिक चीज़ें यही हैं जो कि मैं ऐड कर रही हूँ। अब देखिए जो मिक्सर मैंने बनाया था उसको मैंने इसके अंदर डाल दिया है। उसके बाद मैं इसके अंदर डाल लूँगी जी ब्रेड क्रम्स जो कि हमने बना लिए थे। ये डालने के बाद इसके अंदर मैंने डाल देने हैं दूसरे मसाले, जैसे कि नमक, मिर्चें, खुशक धनिया पाउडर, ज़ीरा और यानी कि लाल मिर्च, दर मिर्च, ये सारी चीज़ें डाल के तो हमने उसके बाद फिर मैंने इसके अंदर डाल देना है जी सब्ज़ धनिया ज़्यादा सारा। अब देखिए जी, मैं आपके सामने ये डालने लगी हूँ स्पाइसेस जो कि डिफरेंट है, होंगे वही जो आपके घर में है। आपने उन सारी चीज़ों को इसके अंदर मिक्स करना है और मज़े मज़े के कबाब बनाने हैं। हम कबाब बना के खुद भी खाएं, मेहमानों को भी खिलाएं, जबकि मैंने ये गेस्ट के लिए ही बना के रखे हैं क्योंकि बाज़ दफ़ा नहीं, वैसे अक्सर औक़ात ऐसा हो जाता है कि अचानक से घर में मेहमान आ जाते हैं, तो घर में कुछ ऐसी चीज़ें बनी होनी चाहिए कि जिनको आप अच्छे तरीके से सर्व कर सकें। मेहमान आए तो उनको आप खिला सकें। अच्छा, एक चीज़, जब मैं पाकिस्तान से यहाँ पे आई तो मैंने बहुत ज़्यादा फ़ील की थी कि जब मेहमान यहाँ पे आते हैं ना तो उनकी ज़्यादातर ये होती है कि वो घर की बनी हुई चीज़ें ज़्यादा शौक़ से खाते हैं। ये चीज़ मैंने बहुत ज़्यादा नोट की इधर आके कि जो गेस्ट आते हैं ना, उनके सामने अगर कोई चीज़ आप रखें, उनसे कहेंगे हमने घर में खुद बनाई है ये, वो बहुत खुश होते हैं और बड़ी खुशी से उसको खाते हैं। जबकि हमारे पाकिस्तान में ये होता है कि जब मेहमान घर में आते हैं ना, तो अगर बेकरी की चीज़ें हों ना तो वो मेहमान ज़्यादा खुशी से वहाँ पे खाते हैं और वो कहते हैं नहीं बेकरी की चीज़ें हैं। हाँ, तो अगर उनको घर से बनी हुई चीज़ें बना के खिलाएं तो वो कहते हैं नहीं गए थे घर दी बनिया चीज़ें खिला दी थी। यानी कि ये कंसेप्ट थोड़ा सा मुझे इधर थोड़ा सा चेंज लगा था और मुझे वैसे ही अच्छा लगा था। वैसे ये बात है, वाक़तन बात है कि जो आप खुद से बनाते हैं ना उसमें टाइम टेकिंग होती हैं चीज़ें, टाइम बड़ा लगता है और ये यहाँ पे लाइफ बहुत ज़्यादा बिज़ी होती है, यानी कि बहुत इजी नहीं है यहाँ पे। उसकी वजह एक तो ये है कि यहाँ पे आपको ऑल टुगेदर जितने भी काम होते हैं ना आपको खुद करने होते हैं। आपने बाहर भी जाना है, आपने ग्रोसरी भी करनी है, बाहर से भी खुद लेकर आना है, घर में आके भी घर के काम भी खुद करने हैं, घर में आके फिर कुकिंग भी करनी है, यानी कि सारा कुछ आपने खुद ही करना है। बच्चों का भी करना है, स्कूल से लेकर आना है, स्कूल छोड़, यानी कि टोटल आपके काम होते हैं। तो उसके अंदर ये बनाना तो एक वाकई एक अलग एक बड़ी बिग जॉब बन जाती है।
लेकिन फिर भी बना के रखनी चाहिए। अब देखें, मैंने इन सारे कबाब्स को जितने भी मैंने बनाए हैं ना, इन सब को मैंने ना पहले ही फ्राई कर लिया है, साथ ही मैंने इसको फ्राई करना शुरू कर दिया था। इसकी सबसे ज़्यादा सहूलत जो होगी ना, वो मैं आपको साथ साथ बताऊंगी भी कि मुझे कितनी इसकी सहूलत हो जाती है इस तरह फ्राई करने से। सबसे बड़ी सहूलत तो ये हो जाती है कि ये कबाब फ्राई होते हैं जब कोई मेहमान आए या कोई भी आए, या वैसे भी जब आप कोई राइस बना लें, कोई पुलाव बना लें, तो उसके साथ इसको मैंने सिर्फ लेना है और मैंने इसको माइक्रोवेव में अच्छी तरह से गर्म करने हैं, और गर्म करने के बाद मैंने इसको सर्व कर देना है। यानी कि बिल्कुल भी आपको इसको उस टाइम पे ऑयल में करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि जब आप फ्रीज़र से इस तरह की चीज़ें निकालते हैं और फिर आप उसको ऑयल में थोड़ा इस तरीके से उनको जब फ्राई करने लगते हैं ना, तो इतनी ऑयल की छींटें पड़ती हैं, इतनी ऑयल की छींटें पड़ती हैं कि व्यूवर सारा चूल्हा दोबारा से गंदा हो जाता है, उसको फिर से साफ़ करना पड़ता है। यानी कि अगर आपने 4 कबाब भी गर्म करने हैं ना, तो फिर उसके चूल्हे के अराउंड में जितनी भी एरिया होता है सब का सब गंदा हो चुका होता है, और इतना ऑयल हो जाता है, उसकी स्प्लैश इतनी उड़ते हैं कि वो आपको फिर हर सूरत में साफ़ ही करना पड़ता है। इसलिए ये भी इसके साथ ये बड़ी अच्छी मुझे लगता है कि भी इसको बनाएं, उसी वक्त उसको फ्राई करें, उसको फ्रीज़ कर दें ताकि आप इजीली उसको निकालें और फिर उसको सर्व कर दें या ख़ुद भी खा लें। बहुत इजी है। एक और रेसिपी मैंने आज आपके साथ यूज़ करनी है, और ये बहुत बहुत यूज़फुल टिप्स है, और मैं आपको आज आपके साथ एक कहवा शेयर कर रही हूँ। और ये इतना अच्छा है, इतना अच्छा है, स्पेशली उन लोगों के लिए जिनकी बलगम अंदर रहती है, यानी कि सीने में जब बलगम जम जाती है ना, क्योंकि गला ख़राब हो, नज़ला ज़ुकाम हो, तो वो कुछ बाज़ दफ़ा वो बाहर नहीं निकलती, तो वो अंदर ही रहती है, इतनी अंदर रहती है कि वो खांसी भी करते हैं ना, तो भी वो बाहर नहीं निकलती, और वो बहुत ज़्यादा इरिटेशन आपको होती है उस चीज़ से कि वो बाहर नहीं निकलती। और खांसी से आप सबको पता है बड़ी सख्त फिर बॉडी में दर्द होना शुरू हो जाती है कि एकदम से खांस के भी। तो उसके लिए ये मैंने बनाती हूँ, और ये इतना अच्छा है, उसको मैं जब यूज़ करती हूँ, और ये इतना ईजी है कि आप देखिएगा कि इसके अंदर मैंने सिर्फ पानी बॉईल किया है और ज़्यादा सारे थोड़े से लौंग डाले हैं और उनको बॉईल किया। उसके बाद इसके अंदर मैंने फ्रेश जिंजर लिया था और उसका मैंने इसका पानी निकाला था जिंजर का, और वो इसके अंदर डाल के तो उसको थोड़ा सा बनाया था। सिर्फ 2-3 मिनट उसको हमने बनाना है, यानी कि बॉईल करना है। उसके बाद मैंने इसको कप में डाला है, थोड़ा सा इसके अंदर मैं थोड़ा सा हनी यूज़ करूँगी। हनी डालने के बाद फिर आप इसको पिए तो ये बहुत ज़्यादा इफ़ेक्ट करता है, यानी कि इतना असर करता है कि ये बलगम को ख़ुद से बाहर निकालेगा। यानी कि एक तो उसको थिक करेगा, यानी आप मेरी बात आई होप इंशाल्लाह आप समझ रहे होंगे कि वो उसको अंदर ही ड्राई करने की कोशिश करता है और फिर उसको बाहर निकालता है। ये इतना अच्छा कहवा है, और इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा, स्पेशली वो लोग जिनकी बलगम अंदर जम जाती है और वो बाहर नहीं निकलती है, या मुश्किल होता है क्योंकि जब तक वो अंदर से क्लियर नहीं होती तो वो फिर आपको खांसी भी रहती है और जकड़न का भी एहसास रहता है ना सीने में। तो ये ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और फिर क्योंकि मैं तो ये ज़रूर बनाती हूँ, जैसे ही हमारे घर में किसी का कोई गला ख़राब हो जाए, नज़ला ज़ुकाम लग जाए, मैंने फटाफट ये सबसे पहले ऊपर रख देना होता है कि साथ साथ ही ये पीना शुरू करें ताकि वो जल्दी से जल्दी बाहर निकलें और आपको भी एक अच्छा रिलीफ़ मिले जी। उसके बाद मैं थोड़ी सी करके लेकर आई थी शॉपिंग। जब मैं शॉपिंग करके आती हूँ तो थोड़ी देर तो मैं थक जाती हूँ, फिर मैं बिल्कुल नहीं उठती क्योंकि उठने का मूड भी नहीं होता है। क्योंकि यहाँ पे अब थोड़ा सा ये भी मसला चल रहा है कि आपको एक शॉप से तो शॉपिंग नहीं करनी पड़ती है, हाँ एक चीज़ एक शॉप से तो नहीं 2-3 शॉप्स पे जाना पड़ता है। इसी तरह ही आज मेरे साथ भी हुआ था, क्योंकि मैंने थोड़ी सी ग्रोसरी भी करनी थी, लेकिन एक शॉप से मुझे बिल्कुल नहीं चीज़ें पूरी मिली, इसलिए मुझे 3 शॉप्स पे जाना पड़ा। फिर मैं घर आई, फिर मैं थक गई। उसके बाद फिर बड़ी हिम्मत करके तो मैंने कहा चलें सबसे पहले तो ना ये फ्रूट बास्केट को थोड़ा रेडी करती हूँ ताकि फिर आगे कोई और काम करना शुरू करूँ। लेकिन इसके बाद खैर मैंने कोई और काम नहीं किया था, क्योंकि मैंने फिर बच्चे मुझे बहुत ज़्यादा तंग कर रहे थे, क्योंकि वो भी ज़ाहिर सी बात है छोटे छोटे बच्चे हैं, तो वो जब बाहर जाते हैं ना वो तो इतनी देर बाहर रहते हैं तो फिर वो थक जाते हैं, क्योंकि वो अपनी कार सीट में या जैसे भी होते हैं तो उनके लिए काफ़ी थकन हो जाती है एक ही जगह पे बैठ के। इसलिए वो मुझे तंग कर रहे थे और हो भी 9:30 का टाइम गया था रात में। फिर बस मुझे था कि मैं अब इनको लेके तो इनको चेंज करूँ और इनको मैं सुलाना शुरू करूँ ताकि ये भी सो जाएं। और इसलिए फिर मुझे ये था मेरा आज का दिन और यही था मेरा आज का व्लॉग। उसके बाद मैंने ये बास्केट सेट की और आपके साथ थोड़ी सी
यूज़फुल सी टिप्स शेयर की इंशाल्लाह, और मैं उम्मीद करती हूँ कि आपको मेरा ये व्लॉग अच्छा लगा होगा। इंशाल्लाह एक नए व्लॉग के साथ और एक और नई टिप्स के साथ मैं आपसे दोबारा से फिर से मुलाकात करूँगी। ओके जी, अल्लाह हाफिज़।